बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं वकार खान और आप देख रहे हैं वकार खान पेंट वर्कशॉप यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी गाड़ी के गियर में गूंज हो और आप उसे सेल करना चाहते हो और उस गूंज की वजह से कोई परेशानी हो, आवाज़ बहुत ज़्यादा हो, तो उसके साथ क्या करना चाहिए, तो सारी तफसील और डिटेल इसी वीडियो में आप जान पाएंगे। और आपसे गुजारिश करेंगे, अगर हमारे इस चैनल पर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती हैं और मिलती रहेंगी। तो पहले आपको आवाज़ सुनवाते हैं इस गियर की गूंज की, और गियर की आवाज़ के बाद जो है इंशाल्लाह उसका हल भी आपको बताएंगे। और इसका हल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 50 से 60 रुपये में ये हल इसका हो जाता है। गियर की जो आवाज़ है वो 50 से 60 रुपये में ख़त्म हो जाती है। तो सबसे पहले आप गाड़ी की गियर की आवाज़ सुने और उसके बाद हम बात करते हैं मज़ीद आगे। तो सुने। तो जनाब आवाज़ आपने सुनी, हो सकता है कि इसमें आवाज़ आपको सही नहीं आ रही, पर गियर में बहुत ही ज़्यादा गूंज है। तो इसका जो हल है वो मैं आपको बताता हूँ, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ 50 से 60 रुपये में। वो किस तरह से, आपने सबसे पहले लेने हैं 1 दर्जन केले। 1 दर्जन केले लेने के बाद उसमें से 6 केले आपने खुद खा लेने हैं, और एक जो आपके साथ कोई साथ मौजूद हो तो 1 केला उसे दे देना है। तो कितने हो गए 1 दर्जन में? 12 केले, और 12 में से 6 आप खा गए, तो एक जो है वो साथ वाले ड्राइवर को दे दिया, पीछे बचे 5 केले। तो 5 केले जो है उनके छिलके उतार कर और उसको जो है उसमें गियर के अंदर डाल देना है। गियर के अंदर जब डाल देंगे तो ये तकरीबन यूँ समझ लें कि 15-20 दिन के लिए आपकी गियर की जो भी आवाज़ होगी वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी। तो इंशाल्लाह वो मैं आगे चलकर किसी केले वाली दुकान पर केले ख़रीदता हूँ, और इस गाड़ी में जब मैं डालूँगा तो इंशाल्लाह वो भी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊँगा। जगह जा रहा है इधर का, ये रहा चल डाल। ये क्या केला वेज? भाईजान इसको लगी है भूख, आपको भी लग गई। केला चल खैर है। किधर गया? कितने डाल दिए केले? 3 5 डाल, बस काफ़ी है। 6 डाले ना, छठा गियर भी मांगे। बड़ा यार मारा यार खैर दिला नंबर रुक जाओ, नीचे से ना उठाओ बस।
900 છે 4 4 દાખી જમા 5 सही है बस दाखी रहेगा लगी और वाचो लगी वकार खान पेंट वर्कशॉप को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको केले खाने वाली गाड़ी और और बहुत सारी इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती हैं और मिलती रहेंगी। और बाकी का जो ये एक केला है ये खा जाता हूँ मैं खुद। और केले डालने के बाद ये अभी आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। शायद आपको कैमरे में उसमें सुनाई कम दे वीडियो में, बहरहाल ये आपको आवाज़ जो है वो तकरीबन 60 से 70% तक जो आवाज़ है वो गुम हो चुकी है। 60-70% आवाज़ कम हो चुकी है केले डालने के बाद, केले खिलाने के बाद। तो गाड़ी को केले खिलाए गए और उसका पेट जो है वो फुल किया गया, तो पेट में से जो भी आवाज़ें आ रही थी वो ख़त्म हो चुकी हैं। तकरीबन जो है वो 70% तक आवाज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। तो अगर आप भी अपनी गाड़ी बेचना चाहते हैं और किसी को धोखा देना चाहते हैं तो ये तरीका है। बहरहाल इस तरीके से नहीं करना चाहिए। अगर गाड़ी बेचनी भी है तो उसे साफ साफ बता दें कि भाई इस गाड़ी में गियर की आवाज़ है या कोई भी मसला है। बहरहाल हमने तो अभी आवाज़ बहुत बुरी लग रही थी, इसकी वजह से जो है ना इसमें केले डाले। बहरहाल मैं जिसको गाड़ी बेचूँगा तो उसे मैंने यही बताना है कि भाई गाड़ी के गियर में आवाज़ है। पर वीडियो बनाने का मकसद ये है ताकि आप लोगों को भी कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाए। सिर्फ मैंने केले इस वजह से इस गाड़ी के अंदर डाले गियर के अंदर, ताकि जो आवाज़ मुझे सुनाई दे रही है या मुझे कम से कम सुनाई दे। मैं इस वजह से नहीं डाला कि मैं किसी को झूठ बोल के उसको अपना सौदा बेचूं, अपनी गाड़ी जो है ना मैं उसको झूठ बोलकर बेचूं। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल पर न्यू है और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आपका प्यारा भाई वकार खान और आपका अपना यूट्यूब चैनल वकार खान पेंट वर्कशॉप। अल्लाह निगहबान।